दोस्तों, एक बार एक पुराने ट्रक वाले दादाजी अपनी गाड़ी को लोड करके शहर जा रहे थे। रास्ते में एक ब्रिज था। उस पर उनका ट्रक ब्रिज से चढ़ नहीं पा रहा था। पुराने होने के कारण ट्रक वहीं पर रुक गया और आगे बढ़ने का नाम ही नहीं ले रहा था और वह दादाजी बहुत उदास होने लगे। तभी हम अपने ट्रैक्टर स्वराज को लेकर ब्रिज से आ रहे थे। तभी दादाजी बोले कि अपने ट्रैक्टर स्वराज से हमारे ट्रक को इस ब्रिज से निकाल दो। फिर हमने स्वराज से ट्रक की टोचन लगा दी और काफी कोशिशें के बाद दादाजी की ट्रक निकाल दी। सब्सक्राइब।